तो दोस्तों मैंने अभी नया नया यूट्यूब स्टार्ट किया है और दोस्तों मैंने अपनी वीडियो पे स्टार्टिंग में 2-3 वीडियो पे बैकग्राउंड म्यूजिक लगाया था और उस पे कॉपीराइट क्लेम दे दिया है यूट्यूब ने। दोस्तों मैं आपको बता दूं, यूट्यूब जब भी किसी वीडियो पे कॉपीराइट देता है उस वीडियो को हमें अर्निंग नहीं मिलती। उस वीडियो पे जितनी भी हमारी अर्निंग होती है, रेवेन्यू, वो हमें नहीं मिलता। दोस्तों कॉपीराइट जैसे हम किसी का म्यूजिक यूज करते हैं और वो म्यूजिक हम कॉपीराइट देता है तो हमें उसका पैसा नहीं मिलेगा वीडियो का। दोस्तों मैं आपको बता दूं, हम यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करते हैं और यूट्यूब का ही एक स्टोर है, लाइब्रेरी, जिसमें हमें म्यूजिक मिलते हैं। और दोस्तों आप सोचिए, जो यूट्यूब पे हम वीडियो यूज कर रहे हैं अपलोड, वही हमें म्यूजिक दे रहा है तो वो कॉपीराइट तो देगा नहीं। चलिए दोस्तों, अभी हम यूट्यूब से ही कुछ म्यूजिक उठाएंगे और अपनी वीडियो के लिए, जिसमें ना कोई कॉपीराइट आएगा और ना ही कोई स्ट्राइक वगैरह, आपको पूरी वीडियो बिना कॉपीराइट के दिखेगी। चलिए दोस्तों, वीडियो में बने रहना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। दोस्तों गूगल से हम अपना डैशबोर्ड साइट पे चैनल ओपन करेंगे। उसके लिए क्रोम ब्राउज़र पे आपको सर्च करना है यूट्यूब डेस्कटॉप साइट। इस पर हम क्लिक करेंगे दोस्तों तो हमारा चैनल जो यूट्यूब का है वो हमारा डेस्कटॉप पे खुल जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों देखिए, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे थोड़ा सा जूम करेंगे, ये वाला दोस्तों, एक म्यूजिक का आपको सिग्नल दिख रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे। यूट्यूब लाइब्रेरी इसे हम बोलते हैं, ऑडियो लाइब्रेरी। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे आपको साउंड इफेक्ट कई सारे दिख रहे होंगे म्यूजिक। अब जिसमें दोस्तों आपको एक दो म्यूजिक चेक कराता हूँ। अब दोस्तों देखना, इसमें आपको म्यूजिक मिल जाएंगे, बैकग्राउंड साउंड इफेक्ट चाहिए तो देखिए दोस्तों, साउंड इफेक्ट भी यहाँ पे हम ले सकते हैं। अब दोस्तों जब यूट्यूब अपनी लाइब्रेरी से आपको प्रोवाइड कर रहा है म्यूजिक, तो आपको कोई कॉपीराइट क्लेम नहीं देगा और आप बेझिझक अपनी वीडियो के बैकग्राउंड में इन्हें लगा सकते हो। और दोस्तों इसको डाउनलोड कहाँ से करेंगे, उसके लिए भी हम बताएंगे दोस्तों। उसके बाद अब आपको क्या करना है, इसमें एक कैटेगरी का ऑप्शन मिल रहा है, उस कैटेगरी से भी आप सर्च करके जिस भी कैटेगरी में आप मंगाना चाहते हो उसमें आप ऑडियो मंगा सकते हो दोस्तों। उसके लिए आपको देखिए 3 डॉट का एक यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, इस पर हम क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च करना पड़ेगा कैटेगरी। देखिए दोस्तों, आपको बीच वाला ये ऑप्शन दिख रहा होगा कैटेगरी का, इस पर हम जाएंगे। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे कई सारे आपको कैटेगरी मिल जाएंगी, इनमें से किसी भी कैटेगरी पे आप एक बार क्लिक करेंगे। कार्टून कैटेगरी मैंने सिलेक्ट कर ली, यहाँ से अप्लाई किया। अब दोस्तों देखिए, मेरे इस पास कार्टून कैटेगरी के जितने भी साउंड इफेक्ट हैं वो आ चुके हैं, आप सुन सकते हैं दोस्तों। दोस्तों आपने सुने होंगे कैटेगरी, कार्टून कैटेगरी में सिलेक्ट की है। बहुत सारी यहाँ पे कैटेगरी हैं, आप सर्च भी करा सकते हो इनको। जो भी सर्च आप चाहिए वो सर्च करा लेना दोस्तों। यहाँ से आप बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं।